यही, हाँ तो यही कंप्रेशन है, इसी की वजह से पूरे पैर में पेन जा रहा है। एडी सुन रहा है, सुन भी हो रहा है। पीछे तो एक और छोड़ो, करवट, इसको टाइट पकड़ो, हाँ, और ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, हाँ नहीं, सांस लो, छोड़ दो, हाथ में छोड़ो, सांस लो, छोड़ दो, नीचे रखो हाथ,